दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कफ राहत के बारे में। आपने देखा होगा, अगर गले की कुछ प्रॉब्लम है तो आप कफ राहत यूज कर सकते हैं। हनी और तुलसी, मतलब तुलसी से और शहद से बनाया हुआ है और आयुर्वेदिक है, 100% आयुर्वेदिक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्योर आयुर्वेदिक, नो ड्रोवाइंस, मतलब कोई इसका ड्रॉबैक नहीं है। फास्ट एंड इफेक्टिव रिलीफ है और आपके पूरे परिवार के लिए है। 100 ml का ये, और आप देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या मिलाया है इन्होंने और कितनी कितनी मात्रा में मिलाया है। मूल, पत्र, पंचांग, पत्र, फल, कद, पत्र, कद, पत्र, शहद, चीनी वगैरह इन्होंने मिलाई है और ये बनाया है। और काश, श्वास, प्रतियास, स्वरभंग और गल्पोसहर जो प्रॉब्लम है उनके लिए ये जरूर फायदेमंद है। अब बात करते हैं कि ये यूज कैसे करना है, प्रयोग की विधि क्या है इसकी। तो उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो 6 साल के बच्चों तक के लिए 2.5 ml आप दे सकते हो 3 टाइम एक दिन में, और 6 से 12 साल के बच्चों के लिए आप 5 ml दे सकते हो 3 टाइम, और 12 साल से बड़े बच्चों के लिए आप 10 ml दे सकते हो 3 टाइम। और ठंडी जगह पे आपको रखना है, डार्क एंड ड्राई प्लेस पर, और बच्चों की पहुंच से दूर रखें, ठीक है, जिससे वो पी ना जाए एक ही बार में सभी को। तो आप देख सकते हैं इसको। तो ये कितने का मिलेगा? 93 रुपए का मिलेगा, और आपके घर के लिए हमेशा जरूरी है, क्योंकि मौसम बारिश का आने वाला है, गले की प्रॉब्लम भी आने वाली है साथ ही साथ। तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन हम इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप अमेजोन से इसे खरीद सकते हैं। तो और ऑफलाइन दुकान से लेना चाहें तो दुकान से भी ले सकते हो। 93 रुपए का मिलेगा ये, 93 रुपए का आप सभी के लिए फायदेमंद है। चलिए खोल के दिखाता हूँ कि अंदर से ये कैसा है। तो मैं ये खोल दिया, तो ये ऐसा मतलब सिरप टाइप में निकलता है अंदर। तो देख सकते हैं सारी चीज़ें, तो जैसा बाहर है वैसा ही अंदर है। तो आप खरीद सकते हैं और आयुर्वेदिक चीज़ें अपने देश को बढ़ावा दे सकते हैं। और आप देख सकते हैं डॉक्टर जुनेज आज ने ये बनाया हुआ है, और इंडिया के हैं, मैन्युफैक्चर भी इंडिया में ही हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चर्ड बाय पूरा लिखा हुआ है एड्रेस। तो इसका यूज कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं।